दब जाता है। जिसको भी मन में डाउट है कि गुरुदेव इतनी साधना करने के बाद, कई लोग मेरे पास आते हैं, सम्यक दर्शन की स्पर्शना हुई कि नहीं, वो जानने का तरीका क्या है। अच्छे लोग माने दलीलबाजी करने के लिए वो खुद अंदर से पीड़ित है। गुरुदेव सम्यक दर्शन टच हुआ, वो जानने का रास्ता क्या। कई लोगों को लगता है समाधि बच्चे की नहीं, मोक्ष होगा, भगवान के नजदीक है। सामायिक प्रतिक्रमण सब कुछ करने के बाद गुरुदेव कोई ऐसा समाचार तो मिले कि यू आर वेरी नियर टू। और इनके लिए मैं कहना चाहता हूँ, आपके लिए और मेरे लिए, टाइम, माइंड एंड कॉन्शियस, तीन के लिए तुम एक बार चेक करो। और यदि अंदर से सैटिस्फैक्शन हो जाए तो बिल्कुल डरो मत, यू आर ऑन द 100% राइट ट्रैक। और यदि अंदर आवाज की गलत आती है, अपने से एक बार खड़े रह जाना। ये जोखम मैं उठाना नहीं चाहता।